ये साग है, इसको मैं रख देता हूँ इधर। अभी पूरा क्लीन कर देते हैं।
देखिए दोस्तों, ये पूरा क्लीन हो गया। इसमें बहुत कचरा था, इसको मैं लेकर, ये पूरा कचरा लेकर, उधर है ना कचरा बहुत ज़्यादा, उधर डालने वाला हूँ। तो आइए दोस्तों, ये पूरा क्लीन हो गया है। और अभी जो घास साग जो निकल के रखा है था ना, उसको मैं अभी खरगोश को देने वाला हूँ। चलिए मेरे साथ। ये तो कुछ बतख भी है, पहले अभी देखा या नहीं था। इसमें बतख भी है, कुछ मुर्गी भी है। और चलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ खरगोश को। ये देखिए दोस्तों, हमारा दो प्यारी प्यारी खरगोश। इसमें एक मेल और फीमेल। ये काला वाला, हाँ मेल है काला वाला, और ये वाइट वाला फीमेल है, वाइट वाला। चलिए इसको मैं डाल देता हूँ इधर, देखते हैं कैसे होता है इधर। चलिए, तो फाइनली ये सब ख़त्म हो चुका है दोस्तों, पूरा क्लीन कर दिया। पूरा क्लीन हो गया है। अभी चलते हैं खाने के लिए। मालकिन ने खाना ला कर दिया है, इधर रख देते हैं। डेली डेली खाना ला के रख देते हैं। तो खाना खाने से पहले मैं साफ़ सुथरा हो जाता हूँ, क्लिनिक। सफाई हो चुका है दोस्तों में। तो साफ सुथरा भी ख़त्म हो गया। चलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ मैडम जी क्या खाने के लिए मेरे लिए लाए हैं। इधर बैग में है। ये दोस्तों मैं आपको दिखाने वाला हूँ। इसमें शायद दाल होगा। ये दोस्तों भात है। इसका बहुत स्ट्रॉन्ग है दोस्तों। ये निकल गए हैं। ये मछली करी है दोस्तों। ये आप देख सकते हैं, मछली करी है। मछली करी। और ये बीन्स है दोस्तों। ये छोटा छोटा करके कटिंग करके ये सब्जी बनाया हुआ है।
तो आइए मैं इस खाने को शुरू करता हूँ।